नशे वाली चीज़ें आपको आकर्षक लग सकती हैं, लेकिन वे आपके स्वास्थ्य, दिमाग और सपनों को नष्ट कर देती हैं। दोस्तों, याद रखें कि नशीली दवाओं को ना कहना एक स्वास्थ्य और उज्जवल भविष्य को हाँ कहना है। वे आपकी क्षमता को छीन लेती है और उन लोगों को नुकसान पहुंचाती है जो आपकी परवाह करते हैं। मजबूत बने रहिए, समझदारी से चुनाव कीजिए और ऐसा रास्ता चुने जो आपको सफलता और खुशियों की तरफ ले जाए। आपका जीवन अनमोल है। से नो टू ड्रग्स। से नो टू ड्रग्स। से नो टू ड्रग्स। दिंगा मस्ती का रंग चढ़ा, नाच गाने का संग चढ़ा, हंसते खिलखिलाते लोग, जीवन का सारा रंग चढ़ा, मजेदार किस्से, अनोखे खेल, हर दिल में बस खुशियों के मेल, चुटकुले और संवादों की भरमार, हर पल में है नया, हर लम्हा बेमिसाल, हंसी खुशी से भरा ये नजारा, दिंगा मस्ती का है ये अलग ही पिटारा। इस अवसर पर मैं संगीता चावला, मेरी को होस्ट किमी मेहता के साथ यहाँ उपस्थित सभी मेहमान, ट्रस्टीज, प्रिंसिपल, टीचर्स एंड मेरे प्यारे रिस्पेक्टेड पेरेंट्स और हर एक व्यक्ति जो यहाँ उपस्थित है, उनका दिल से हार्दिक स्वागत करती हूँ। इट्स एन ऑनर टू होस्ट यू ऑल ऑन दिस सिग्निफिकेंट ओकेजन। गुड मॉर्निंग एवरीवन।
Light is a symbol of brightness. To make this morning a blessed one, we are about to commence our event by lighting the lamp of the knowledge of wisdom. It is a tribute to Ma Saraswati to bestow her warm blessings upon us to achieve additional academics and future prosperities. I would like to invite all the dignitaries and principals on the stage for the light lighting ceremony. आज अपनी साथ उपस्थित अही अशोक सर लाठिया ने पण हूँ ऊपर आवा माटे विनंती करीश। आओ दीप जगाए, आओ दीप जलाए, प्रकाश की किरणें जगमगाए, आओ दीप जलाए, प्रकाश की किरणें जगमगाए। Thank you. Now I would like to request all the dignitaries to take your seats. Dil ke khoobsurat ho aap, dil ke khoobsurat ho aap, man ki sachi murat ho aap, tarif karu kya aapki, hamare karyakram ki shuruaat ho aap. Parents, ek baar zordar taaliya ho jaye. So parents, thank you very much, everyone. Now our managing director Mr. Kishan sir has a message for you all. So please have a look. स्कूल के एक एनुअल फिएस्टा में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। इस साल 4000 से भी अधिक बच्चों ने इस एनुअल फंक्शन में भाग लिया है, जो हमारे लिए बड़े गर्व की बात है। ये बच्चे 20 से 25 दिन की मेहनत, यानी कि 18 से 20 घंटे की मेहनत आज आपके सामने पेश करने वाले हैं। आप सभी से अनुरोध है, अगर ये बच्चा गलती करता है तो आप तालियों के साथ उसका हौसला बढ़ाएं, ताकि बच्चा बिना डरे बिना रुके आज आपके सामने अपना परफॉर्मेंस पेश कर सके। अंत में फिर से मैं आप सभी का इस 8th एनुअल फंक्शन में हार्दिक स्वागत करता हूँ। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। थैंक यू किशन सर। सरे आटली बड़ी मेहनत करावी छे अने एमनी टीम એટલે કે ધ રેડિયન્ટ ઇન્ટરનેશનલ સ્કૂલ પરિવારના ટીચર્સ દ્વારા જ્યારે આટલી ટીમનું કામ કરી રહ્યું છે ત્યારે ખૂબ સરસ મજાનો મેસેજ શ્રી હર્ષ સંઘવી સર દ્વારા, જે હોમ મિનિસ્ટર છે આપણા, એમના દ્વારા આપવામાં આવ્યો છે। આપ સ્ક્રીન પર જોઈ શકો છો। એમને ખૂબ સરસ વાત અમારા રેડિયન્ટ પરિવાર વિશે કહી છે કે મહેનત ત્યારે જ સફળ થાય કે જ્યારે તમે એના માટે સમય પૂરો પાડો, અને આવી જ મહેનત અત્યારના શ્રી હર્ષ સંઘવી સાહેબ કરી રહ્યા છે। આખા ગુજરાતની અંદર જે ક્રાઇમ રેટ છે એને સૌથી નીચો લાવી રહ્યા છે, સાથે સાથે મહિલાઓનું પ્રોટેક્શન એટલે કે સ્ત્રી સશક્તિકરણની સાથે સાથે આજે બાળકોની અંદર જે ડ્રગ્સનું પ્રમાણ વધારે જોવા મળ્યું છે, સોસાયટીની અંદર આ પ્રમાણ વધારે જોવા મળ્યું છે, તેઓ એમને નાબૂદ કરવા માટેનું સખત અભિયાન ચલાવી રહ્યા છે। અને કોઈ કારણોસર અત્યારના સાહેબ દિલ્હી છે, પણ એમને એવું કીધું કે એમને એવો વસવસો રહી ગયો છે કે આવા કાર્યક્રમની અંદર તેઓ ઉપસ્થિત નહીં રહી શક્યા, પણ એક મેસેજ દ્વારા આપ સૌ વાલીને એમને થેન્ક યુ એટલા માટે કીધું છે કે જે રીતે ધીંગામસ્તી અત્યારના સ્ટાર્ટ કરીશું એમાં આપનો સહકાર, આપના સંસ્કાર, આપના વિચાર અમારી સારા સાથે જોડાઈને અમે શ્રેષ્ઠમાં શ્રેષ્ઠ પરિણામ આપ સમક્ષ રજૂ કરી શકીએ, એ માટે એમને શુભેચ્છા સંદેશ મોકલો છે। સાથે મેનેજમેન્ટ મેમ્બરને અને આપ સૌ વાલી મિત્રોને ધન્યવાદ કહ્યા છે કે આપ અત્યારથી જ આપણા બાળકની અંદર સારા સંસ્કારોનું સિંચન કરી રહ્યા છો। અસ્તુ। આજ કી પરફોર્મન્સ એક નહી કહાની, ટીચર્સ, કોરિયોગ્રાફર્સ ઓર બચ્ચો કા જોશ ઓર જુબાની, ઉનકી મહેનત કા દામન ખિલતે હૈ યહાં, ઉનકી લગન કો દિલ સે શુક્રિયા કરતે હૈ યહાં। ઓવરઓલ 4000 પ્લસ પાર્ટિસિપેન્ટ્સ હેવ પાર્ટિસિપેટેડ ઇન ધીસ એન્યુઅલ ફંક્શન, સો ડિયર પેરેન્ટ્સ, લેટ્સ ટેક અ મોમેન્ટ ટુ અપ્રિસિએટ ધ ઇનક્રેડિબલ એફર્ટ્સ ઓફ આર ટીચર્સ, કોરિયોગ્રાફર્સ એન્ડ ટેલેન્ટેડ કિડ્સ હેવ પુટ ઇન ટુ ટુડેઝ પરફોર્મન્સ। If mistakes happen along the way, let's show them that we believe in them and appreciate with huge round of applause. Now let's have a look for message given by our Commissioner of Police, Shri Anupam Singh Gahlot sir. The Radiant International School na 8th varshik utsav nimitte main sabhi parents ko, sabhi students ko
और हमारे सब यंग मित्रों को जो है खूब खूब बधाई देता हूँ। पूरे रेडियंट फैमिली के जितने भी मैनेजमेंट हैं, जितने भी टीचर्स हैं, उनको मैं खूब खूब शुभकामनाएँ देता हूँ आपकी 8 वर्ष की जर्नी के लिए। और मैं अपने बच्चों को एक ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सभी लोग, दो चीज़ों में बात करना चाहूँगा, एक तो ड्रग्स के बारे में, नारकोटिक्स के बारे में। आप इन सारी ऐसी कोई भी चीज़ें होती हैं तो जनरली हम लोगों ने देखा है कि कोई ना कोई एक दूसरे को अपना एक अलग से इमेज बनाने के लिए एक अलग से बहुत हाई प्रोफाइल मैं लाइफ जीता हूँ इस तरह करके इस तरह की चीज़ों में फंस जाते हैं। तो आप इन सब से एकदम दूर रहिएगा, ये सारी चीज़ें आपकी जो है शरीर को भी ख़त्म करती हैं बल्कि दिमाग को भी ख़त्म कर देती हैं। तो आप नो ड्रग्स एक ऐसा मतलब आप प्रण करके रखिए कि हम नो ड्रग्स तो हम तो करेंगे ही, लेकिन हमारे जितने यार मित्रों हैं उनको भी इन सब से दूर रखें, उसके लिए हम उनको सपोर्ट भी करेंगे। और आप सभी को पता है कि आने आपकी लाइफ इतनी अच्छी लाइफ है, अभी स्टार्ट हुई है, आप बहुत आगे जाएंगे, आप अपने घर परिवार शहर और देश का नाम रोशन करेंगे। तो आप पुलिस को इस बारे में हरदम जो है अपने बड़ा भाई मानते हुए इतना ध्यान रखिएगा कि कभी भी इन सारी नशाकारक चीज़ों से एकदम दूर रहिएगा। अगर आप कोई बोले भी कि इसको ऐसा करने से ये होगा वो होगा, बिल्कुल आपको सुनने के लिए एकदम स्ट्रिक्टली बोल दीजिएगा नो मीन्स नो। और फिर से मैं पूरे रेडियंट फैमिली को आपके 8वें वार्षिक उत्सव के लिए खूब खूब शुभकामनाएं देता हूँ। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू सर फॉर टेकिंग द इनिशिएटिव टू एजुकेट आवर यंग जनरेशन इज अबाउट द डेंजरस ऑफ ड्रग अब्यूज। योर इन्फॉर्मेशन स्पीच हैज़ मेड अ सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट ऑन आवर स्टूडेंट्स एंड वी अप्रिशिएट योर एफर्ट्स इन प्रमोटिंग अवेयरनेस एंड प्रिवेंशन। नाउ आई वुड लाइक टू पॉइंट आउट सम इंस्ट्रक्शंस। एनी ईटेबल्स आर स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड इन ऑडिटोरियम। काइंडली साइलेंट योर मोबाइल्स एंड चेक योर व्हाट्सएप ग्रुप रिगार्डिंग कलेक्टिव योर चाइल्ड फ्रॉम बेक एरिया। डू नॉट कम नियर द स्टेज टू टेक वीडियोज और फोटोज। As you all know that our admissions for year 2025-26 has been started and very limited seats are available. So hurry up and do not forget to enroll. कानों में खनखनाती है खूबसूरत बालिया, कानों में खनखनाती है खूबसूरत बालिया, मजा तभी आता है जब बजती है जोरदार तालियां। So without wasting our time, let's start the show, Dhinga Masti. सभी अपने ब्रेकफास्ट का वेट करते हुए। मम्मा भूख लगी है, जल्दी खाना दो। हाँ वेट, खाना रेडी है, बस ला रही हूँ। स्मिता स्मिता, और कितनी देर है, जल्दी लाओ नाश्ता, मुझे भी आज ऑफिस जल्दी जाना है। मम्मा मम्मा जल्दी देखो, दीदी के पेट में दो चूहे दौड़ रहे हैं। हाँ मम्मा सच में, जल्दी देखो, दो चूहे फाइट कर रहे हैं खाने के लिए। लाओ दिखाओ कहाँ है चूहा। चलो चलो अब बहुत हुई मस्ती, सब बैठो नाश्ता करते हैं। अनिल बच्चों को नैपकिन दे दो। आरुष ये लो आपकी प्लेट, ध्यान से खाना, नीचे गिराना मत। हा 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 मम्मा आप इसे कितना भी समझा लो बट ये सुधरने नहीं वाला। मम्मा आई एम डन, अब मैं स्कूल के लिए रेडी होने जा रही हूँ। वेट चाहत, मैं आपको रेडी करती हूँ। कसके जूता कसके बेल्ट, खोस के अंदर अपनी शर्ट, मंजिल को चली सवारी, कंधों पे जिम्मेदारी। मंजिल का इशारा, जमे रहो, दुनिया का नारा, जमे रहो, मंजिल
आज्ञाकारी है। चाहत, आपने कलर बॉक्स बैग में रख लिया है ना? आज आपका ड्राइंग का पीरियड है। यस मम्मा, मैंने रख लिया है। और आपका टिफिन और वाटर बॉटल भी मैंने टेबल पर रखा है, वो लेना मत भूलना। अरे आप रेडी हो गए हो? यस पापा, आई एम रेडी। ओके, चलो जल्दी बाहर आओ, मैं आपको स्कूल छोड़ देता हूँ। ठीक है, आप चाहत को स्कूल छोड़ के आओ, मैं आपका टिफिन रेडी रखती हूँ। आरुष, ये आपने क्या किया? मैंने आपको मना किया था ना, खाना नहीं गिराना है। जाओ आप बाहर जाकर पहले अपने कपड़े चेंज करो। आरुष वहां से कपड़े चेंज करने के लिए रूम की तरफ जाते हुए। आरुष, ये किस चीज की आवाज थी? ये क्या किया आपने? मेरा पूरा मेकअप किट खराब कर दिया। और ये क्या, टी शर्ट उल्टी पहनी है? चलो यहाँ से बाहर जाओ, बस मेरा काम बढ़ाते रहते हो पूरा दिन। थोड़ी ना खराब किया था, मम्मा तो बस गुस्सा ही करती रहती है, अब मैं उनसे बात ही नहीं करूंगा। मैं कभी बतलाता नहीं, पर अंधेरे से डरता हूं मैं मां। यूं तो मैं
दिखलाता नहीं, तेरी परवाह करता हूँ मैं मां, तुझे सब है पता है ना मां, तुझे सब है पता मेरी मां। भीड़ में यूं ना छोड़ो मुझे, घर लौट के भी आना पाऊं मां, भेजना इतना दूर मुझको तू, याद भी तुझको आना पाऊं मां। पापा मुझे जो जोर से झूला कहता नहीं, पर मैं सहम जाता हूं मां, चेहरे पे आने देता नहीं, दिल ही दिल में घबराता हूं मां, तुझे सब है पता है ना मां, तुझे सब है पता है ना मां। किडनैपर की नजर आरुष पर पड़ी और उसको फॉलो करने लगा। कुछ कदम आगे साइकिल चलाने के बाद आरुष ने कुछ बच्चों को बस से उतरकर आइसक्रीम खाते हुए देखा। फिर आरुष भी उन बच्चों के साथ आइसक्रीम लाकर खाने लगा और फिर वो भी उनके साथ बस में चढ़ गया। सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरने हैं सांसों में बातों में रोशनी, जो ही बदली दिल की ताल है, आहा, यूं ही आया एक ख्याल है, आहा, बस आरज़ू, आहा, वो ही पा गए हैं मैं और तू। बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में बातों में रोशनी, सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में बातों में रोशनी। चलती हो झूम के चलती हो, वो है जिंदगी। सूरज
मौज की बाहों में, अब है ये जिंदगी किरने हैं सांसों में, बातों में रोशन सूरज की बाहों में, अब है ये जिंदगी किरने हैं सांसों में, बातों में रोशन आरुष, आरुष कहाँ हो? क्या हुआ? क्यों ऐसे आवाज लगा रही हो? लाओ मुझे पहले मेरा टिफिन दे दो, मुझे लेट हो रहा है। अरे देखो ना, आरुष कहीं दिखाई ही नहीं दे रहा, पता नहीं कहाँ चला गया है। मैं कब से आवाज लगा रही हूँ। अरे देखो ना, यहीं कहीं होगा। अरे नहीं, कब से ढूंढ रही हूँ, कहीं नहीं दिखाई दे रहा। क्यों, कुछ हुआ था क्या? अरे वो परेशान कर रहा था, इसलिए आज उसे थोड़ा ज्यादा ही डांट दिया है मैंने। क्यों डांटा? आपको उसे इतना डांटना नहीं चाहिए था। चलो हम बाहर जाकर ढूंढते हैं, शायद बाहर खेलने चला गया हो आरुष। अंजलि, अंजलि, क्या आपने आरुष को देखा है? वो घर पर नहीं मिल रहा है, क्या वो आपके यहाँ आया है? नहीं, मेरे घर पर तो नहीं आया। हाँ, बट मैंने कुछ वक्त पहले उसे बाइसिकल पर बाहर जाते हुए देखा है। ना जाने कहाँ चला गया होगा। अरे क्या आपने घर पर ठीक से चेक किया? हो सकता है वापस आ गया हो घर पर। अरे नहीं, हम अभी घर से ही आ रहे हैं, वो घर पर नहीं है। टेंशन मत लो, हम आगे जाकर देखते हैं। अरे देखो, आरुष का बाइसिकल यहाँ है, तो वो कहाँ चला गया है? वेट, हम किसी से पूछते हैं। क्या आपने इस बच्चे को यहाँ पर कहीं बाइसिकल चलाते हुए देखा? बाइसिकल पर तो नहीं, पर मैंने उसे कुछ देर पहले स्कूल के बच्चों के साथ कहीं पे बस पे जाते हुए देखा है। स्कूल के बच्चे? कौन से स्कूल के बच्चे? और वो बस कहाँ जा रही थी? स्कूल तो नहीं पता सर, पर वो लोग जू जा रहे थे। चलो ना, तो पहले हम जू जाकर ही देखते हैं। अरे नहीं, तुम घर जाओ, मैं जू जाकर ढूंढ कर आता हूँ। नहीं, मैं भी आपके साथ ही चलूंगी। अरे नहीं, तुम घर जाओ, मैं उसे ढूंढ कर ही लाऊंगा। सारे बच्चों के साथ आरुष भी जू में एंटर करते हुए। बड़ा तड़पा
जा, ओ जुमेरात रात है आजा साथ, साथ निभा जा साथ, साथ निभा जा, ओ जुमेरात रात है आजा साथ, साथ निभा जा साथ, साथ निभा जा। मिटा जा इश्क दा जा दिखा जा, जुमेरा रात है आजा सा, साथ निभा जा साथ, साथ निभा जा। चलो बच्चों, कम हियर फास्ट, नाउ इट्स लंच टाइम, हुर्रे। सब लोग बस में बैठो, अब हम लंच करने जाएंगे, ये। पिकनिक में आए हुए बच्चों के साथ आरुष भी बस में बैठकर लंच के लिए मॉल में जाते हुए। अरे बेटा, आप कहाँ जा रहे हो? आपको कोई वहाँ पे बुला रहा है। कौन बुला रहा है? अरे वो तो नहीं पता, चल एक काम कर, हमारे साथ चल, दिखा देता हूँ। किडने पर आरुष को पिकनिक आए हुए बच्चों से दूर ले जाता हुआ। अरे पटलू, तू इसको संभाल, मैं वॉशरूम जाके आता हूँ। हाँ ठीक है, मगर तू जल्दी आना। अरे वो अंकल कब आएंगे? हाँ सही बात है, बहुत देर हो गई है, मैं जाकर चेक करके आता हूँ, तू वहीं वेट कर। एंटर्स इनटू द क्लोथ्स डिपार्टमेंट और वो वहां कपड़े पहनकर ट्राई करने लगा। Ding ka chika ding ka chika ding ka chika re e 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
मैं 12 तरीके से तुझको प्यार जताऊंगा रे। मिनट भी लगता है अब ना तेरे बिन रह पाऊंगा रे। जनवरी में जब आएगी विंटर ऑन कर लेंगे जहद का हीटर। फरवरी जितनी छोटी रह जाए जिसमें चले हम छुपन छुपाई। Yeah.
मुझे भूख लगी है। मैं क्या खाऊं? मुझे मेरी चीज मिल गई। भूख लगी जोरों की भूख लगी, मुर्गे की बांग हमें कोयल की भूख लगी। चांदनी चौधरी ढाबा, रात दिन यहाँ शोर शराबा। चौक चांदनी चौधरी ढाबा, रात दिन यहाँ शोर शराबा। आधा है नॉन वेज और वेज है आधा, स्पष्ट कीजिए क्या है इरादा। चाहिए नान या रोटी, चाहिए रान या बोटी, मंगा लो राम कसम कष्ट हो जाए। थोड़ी बिरयानी बुखारी, थोड़ी फिर नल्ली निहारी, ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए। देख किचन से आवाज, चिकन कुकड़ू तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू यही कहता है आज, चिकन कुकड़ू तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू देख किचन से आवाज, तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू तू यही कहता है आज, चिकन कुकड़ू तू तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू तू गला सूखे कुएं का पंप हुआ, गुड़ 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 बोलता हर अंग हुआ। हर तन में है भूकंप हुआ, और दिल का ताड़ हुआ, राई का पहाड़ हुआ, उड़ा चेहरे का भी है रंग हुआ। गुड़ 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 बोलता हर अंग हुआ, हर तन में है भूकंप हुआ। लाओ कोफ्ता लाओ कोरमा लाओ शोरबा लाओ शर्मा, सारे उपवास भले नष्ट हो जाए। थोड़ी बिरयानी बुखारी, थोड़ी बिर नल्ली निहारी, ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए। दे किचन से आवाज, चिकन कुकड़ू तू तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू तू यही कहता है आज, चिकन कुकड़ू तू तेरी भूख का इलाज। चिकन कुकड़ू तू। अरे बेटा आप ये क्या कर रहे हो? आप ऐसे फूड पैकेट खोलकर नहीं खा सकते। आप किसके साथ आए हो? सर, क्या वो आपका बेटा है? ओ हेलो सर, आप इधर उधर क्या देख रहे हो? मैं अभी से ही बात कर रही हूँ। आप ऐसे कैसे बच्चे को फूड पैकेट खोलकर दे सकते हो? अभी उसका पेमेंट करिए पहले आप। अरे मैम, कौन सा बच्चा? मेरा तो कोई बच्चा है ही नहीं। हे भगवान, कैसा जमाना आ गया है, आप अपने ही बच्चे को नहीं पहचान रहे। अरे मैम, आप इतना जबरदस्ती नहीं कर सकते, मेरा कोई बच्चा ही नहीं है। सर, बच्चा थोड़ी ना झूठ बोलेगा। क्या हुआ सर जी, क्या प्रॉब्लम है? अरे देखो ना, इनका बेबी फूड पैकेट खोल कर खा रहा है और ये पेमेंट भी नहीं कर रहे हैं। अरे सर, ऐसा थोड़ी चलेगा, आपको पेमेंट तो करना ही होगा ना। गोलमाल है भाई सब गोलमाल है, गोलमाल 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 है सब गोलमाल है। Oh,
करते सलामा, आ गए फिर से करने हंगामा, बोरिंग लम्हों को कर दे गुलाबी, जश्न रुकने न देंगे जरा भी। अपना फेमस है याद आना, अपने संतों भी आ जाना, छोड़ दुनिया से शर्माना, जोरों जोरों से तो चिल्लाना। को को कोल मान, को को कोल मान, everything's gonna be go go cool man, go go cool man, go go cool man, everything's gonna be go go cool man. चल अभी यहां से, तूने बहुत परेशान कर दिया है। अरे तूने इसे इतनी जोर से क्यों डांटा? अब इसका रोना स्टार्ट हो गया। चलो अभी चुप हो जाओ, मैं तुम्हें कुछ दिला देता हूँ। नहीं, मुझे आप दोनों के साथ नहीं आना, आप बहुत बुरे हो। चारे छोकरे भेजा ना ठोकरे, और ला है अपुन, पंगा नहीं करना, दंगा नहीं करना, कर दूंगा मैं वरना तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, फिस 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 फिस। लफड़ा नहीं करने का, हजार छोकरे भेजा न ठोकरे, आ रे ला है अपुन, पंगा नहीं करना, दंगा नहीं करना, कर दूंगा मैं वरना तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, फिस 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 फिस। खर्चा पानी दे रहेगा,
छोकरे भेजा ना ठोकरे और ला है अपुन। पंगा नहीं करना दंगा नहीं करना, कर दूंगा मैं वरना तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, तेरी टाई टाई फिस, फिस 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 फिस। बाहर तो नहीं दिखाई दे रहा, आपने तो बोला था ना कि उसे घर लेकर ही आऊंगा, कहाँ है अब वो? मैंने मोस्ट ऑफ सब जगह ढूंढा, इनफैक्ट जू में भी जा करके आया हूँ। पता नहीं कहाँ चला गया है, किस हाल में होगा, क्या कर रहा होगा, कुछ खाया भी नहीं होगा। अरे टेंशन मत लो स्मिता, आरुष मिल जाएगा, लो थोड़ा पानी पी लो। नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस जल्दी मेरा बेटा मिल जाए। चलो एक काम करते हैं, पुलिस स्टेशन जाते हैं कंप्लेन फाइल करने। मम्मी पापा पुलिस स्टेशन में कंप्लेन फाइल करने के लिए जाते हुए। छुपी बहुत हुई सामने आ जा रहा, कहाँ कहाँ ढूंढा तुझे, थक गई है अब तेरी माँ, आजा सांझ हुई मुझे तेरी फिक्र धुंधला गई, देख मेरी नजर आ जाना।
क्या बताऊं ना कहां हूं मैं, यहां उड़ने को मेरे खुला आसमां है, तेरे किसों जैसा बोला सालो ना जहां है, यहां सपनों वाला मेरी पतंग हो बेफिक्र उड़ रही है मां, डोर कोई लूटे नहीं बीच से काटे ना, आजा सांझ हुई मुझे तेरी फिक्र धुंधला गई, देख मेरी नजर आ जाना, यार अब तुझे कहां से बलून दिख गया, चल आगे मैं तुझे कुछ और दिलाता हूँ। मुझे बलून ही चाहिए, आप मुझे बलून दिलाओ दिलाओ दिलाओ। अरे सर दिला दो ना, बच्चे को क्यों रुला रहे हो। चल हम इसे बलून दिला देते हैं, नहीं तो ये वापस रोने लगेगा। हाँ हाँ ठीक है, चल इसको बलून भी दिला देते हैं और हम भी कुछ खा लेते हैं। ला अभी आधे पैसे तू दे, मेरे पैसे तो खत्म हो गए हैं। अरे मैं क्यों दूं, मैंने थोड़ी ना इसको रुलाया है, तू ही निकाल पैसे। अरे बेटा आप यहाँ क्या कर रहे हो, आपके मम्मी पापा कहाँ हैं? मम्मी पापा वो तो घर पर है। घर पर? तो आप यहाँ पर किसके साथ आए हो? क्यों मैं आपको क्यों बताऊं? अरे आप हमें बताओगे नहीं तो हम आपको आपके घर कैसे छोड़ेंगे। नहीं मुझे घर नहीं जाना है, मम्मा मुझे बहुत डांटती है। क्यों डांटा, आपने क्या किया था? आपको पहले पिज्जा खिलाना पड़ेगा फिर ही मैं आपको बताऊंगा। अच्छा ऐसा है, ठीक है 5 मिनट वेट करो, मैं आपके लिए कुछ ऑर्डर करती हूँ। नहीं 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 मुझे कुछ नहीं, बस पिज्जा ही खाना है। ओके बाबा पिज्जा ही ऑर्डर करती हूँ, फिर आपको मुझे सारी बात बतानी होगी। ओके माया आप इसे पीछे वाले रूम में लेकर जाओ। ओके मैम। चलो बेटा आप मेरे साथ चलो। आंटी मुझे ना डांस करना है, आप सॉन्ग प्ले करो ना। बेटा ये पुलिस स्टेशन है, यहाँ पर ये सब अलाउ नहीं है। नहीं मुझे तो अभी डांस करना है। अरे ऐसे जिद मत करो। नहीं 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 मुझे तो डांस ही करना है। ठीक है बाबा रुको बजाती हूँ गाना। अबे आजा,
खाना बड़ा इससे बार बार मेरी पीठ करे मैनू चढ़िया डांस का मैनू चढ़िया डांस का भूत चढ़िया मैनू चढ़िया डांस डांस कर लिया ना अभी बताओ अब आपको क्या हुआ था अरे अभी नहीं रुको रुको अभी तो आपके वाला सॉन्ग बाकी है हमारा वाला कौन सा सॉन्ग है टाइगर दिमाग से हाइपर
मुझे बाय बाय। अरे ये बहुत जिद कर रहा है, सुन ही नहीं रहा। अरे वो जो मांग रहा है वो दे दो, चुप कराओ उसको। हाँ ओके मैम। अरे आप ये क्या कर रहे हो, नीचे उतरो यहाँ से। रुक तू रुक, कहाँ भाग रहा है, बहुत हो गई तेरी मस्ती। अरे ये क्या हो रहा है, मैंने आपको बच्चा संभालने के लिए कहा था, नहीं कि उसके जैसा बनने को। अरे मैम ये बहुत परेशान कर रहा है, बिल्कुल नहीं सुन रहा। ये क्या हाल कर रखा है रूम का और खुद का। मैम सुनो तो सही, वो क्या सुनूं मैं, ये आप पर शोभा नहीं देता है। मैम सुनो, कौन ठीक करेगा ये सब, क्या सुनो सुनो, इम्पोर्टेंट फाइल्स है ये सारी। मैम वो बच्चा भाग गया। कहाँ है, आपके पीछे। अरे पांडे जाओ भागो, उस बच्चे को पकड़ो। देखा मैम कितना बदमाश बच्चा है। पेरेंट्स पुलिस स्टेशन पहुंचे आरुष की मिसिंग कंप्लेन करने के लिए। सर हमें एक मिसिंग कंप्लेन फाइल करना है। हाँ आप दो मिनट रुकिए, अभी दूसरे कांस्टेबल आ रहे हैं, वो आपकी कंप्लेन लिख लेंगे। अरे और कितनी देर हमें वेट करना होगा, हमारा बेटा सुबह से मिसिंग है, आप हमारी कंप्लेन कब फाइल करोगे। अरे क्या हुआ दुबे, प्लीज हमारी हेल्प कीजिए, हमारा बच्चा मिसिंग है, हमें मिसिंग कंप्लेन फाइल करनी है। हम कब से यहाँ वेट कर रहे हैं बट कोई हमारी बात नहीं सुन रहा। प्लीज टेक अ सीट, हम यहाँ पर आपकी हर तरह से मदद करेंगे। कैन यू टेल मी आपने आपके बच्चे को लास्ट टाइम कब और कहाँ देखा था। पेरेंट्स ऑफिसर को पूरा सिनेरियो बताते हुए। अभी तो हम आपकी कंप्लेन फाइल नहीं कर सकते हैं बट टेंशन मत लीजिए, हम आपकी हेल्प करेंगे। आप एक काम कीजिए, आपके बच्चे का फोटो और डिटेल्स दुबे जी को दे दीजिए। आरुष भागते हुए जा रहा था तभी वो एक पत्थर से टकरा कर गिर जाता है और रोने लगता है। तभी वहां से एक कपल पास हो रहा था, आरुष को रोते हुए देख वो उसको पूछने लगे, क्या हुआ बेटा आप रो क्यों रहे हो। अरे ये पत्थर ने मुझे गिरा दिया। कोई बात नहीं बेटा, रोते नहीं है, आप तो स्ट्रांग हो ना। चलो अब मुझे बताओ आपकी मम्मी कहाँ है। वो तो घर पर है। बेटा आपका घर कहाँ पे है। घर वो तो बहुत दूर है। अरे अब हम क्या करें, इसको इसके घर तक कैसे पहुँचाए। एक काम करते हैं श्रद्धा, यहाँ पास में ही एक पुलिस स्टेशन है, हम इसे वहाँ ले जाते। नहीं नहीं पहले बर्थडे पार्टी में जाते हैं, ऑलरेडी हम लेट है, उसके बाद हम इसे पुलिस स्टेशन लेके जाएंगे। ऐसे कैसे चलेगा श्रद्धा, पहले हमें इसे देखना पड़ेगा। अरे हाँ प्रीतेश मैंने कब मना किया, पर पहले हम पार्टी में जाएंगे, एक तो वैसे ही हम लेट है। श्रद्धा शादी के टाइम पे तूने क्या वचन दिया था कि तू मेरी हर बात मानोगी। तो क्या इतने लोगों के सामने मैं तुमसे बहस करती। हाँ हाँ ठीक है, वैसे भी तुम्हारे आगे मेरी कब चली है। चलो बेटा आप भी हमारे साथ चलो, बाद में हम आपको आपके घर छोड़ देंगे। आरुष वहाँ बर्थडे पार्टी में सबके साथ एंजॉय करने लगा।
जैसा चश्मा लगा के खोखो नट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के पूछो तो थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के खोखो नट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के लगा के
कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के थोड़ा रंग घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के अंजलि भी वहां पर मौजूद थी। अरे आरुष, आप यहाँ? आपकी मम्मी पापा आपको सुबह से ढूंढ रहे हैं। अरे अंजलि, आप इसे जानते हो? हाँ, ये तो मेरा नेबर है, बट आप इसे कैसे जानते हो? नहीं, ये तो हमें रास्ते में मिला। अरे अंजलि, आप इसकी मम्मी को कॉल करो ना। अरे तुम्हारी मम्मी का तो फोन ही नहीं लग रहा, अब क्या करें? चलो एक काम करते हैं, तुम हमारे साथ घर चलो। अरे आरुष, तू कहाँ गया था? मम्मी पापा कहाँ गए हैं? मैं ट्यूशन से आई हूँ, तब से घर पर कोई है ही नहीं। हाँ, वो शायद काम से बाहर गए हैं, अभी आते ही होंगे। अरे चलो चलो, हम टीवी देखते हैं। अंजलि आंटी, आप भी हमारे साथ बैठ जाओ। आरुष, कहाँ चले गए थे आप? हमने आपको कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। मम्मी पापा, आपको पता है आज मैंने बहुत मजे किए? आपको पता है मैं कहाँ कहाँ गया था? आपको पता है हम कितना परेशान हो गए थे? अरे ये तो मुझे बर्थडे पार्टी में मिला। किसकी बर्थडे पार्टी, कहाँ पर?
अरे मम्मा रुको, मैं आपको पूरी स्टोरी बताता हूँ। आरुष तुम पहले प्रॉमिस करो आप ऐसे अकेले कहीं बाहर नहीं जाओगे। सॉरी मम्मा, सॉरी पापा, अब मैं आप दोनों को बताए बिना अकेले कहीं नहीं जाऊंगा। Opportunity to thanks to everyone, my deepest sense of gratitude and appreciation to all these who made this event such a resounding success. Our management, indeed our support system, our respected guests, thank you for gracing this occasion with your presence. Our campus director sir and all the principal sirs and principal ma'am for your guidance. To our dedicated teachers, your tireless efforts in guiding and mentoring our students are really appreciated. All the enthusiastic parents for your continuous support. Our choreographers, Mehul sir, Vijay sir and team, whose remarkable efforts we already witnessed it today. Special thanks to IT department, light and sound department, photography and videography team, Janice sir, who did their job amazingly. This place, Sanjeev Kumar Auditorium team, for providing us this space, for creating memories to cherish. Our housekeeping staff, who is always ready on feet to help us. And how can we forget all our little lovely kiddos, who gave mind-blowingly stunning performances
which made these events so special. Thank you so much, one and all. Okay. तो आपने आरुष की धींगा मस्ती तो देख ली, कैसी लगी? तो चलो हम भी थोड़ी धींगा मस्ती कर ले. Parents, are you all ready to dance? So I request Vijay sir to come on stage and all the teachers and all the supportive team to come on the stage. Hello, hello. Parents, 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 please, आप अपनी जगह छोड़सो नहीं. जितलो समय आप्यो छे अपना बाळको माटे आप्यो छे, थोड़ोक समय अमारा स्कूल माटे. आ ग्रांड फिनाले थई जाय त्यार पछी पण आप अपनी जगह एटला माटे जाळवी राखजो. आपणे राष्ट्रगान साथे ज छूटा पड़ीशू. तो पेरेन्ट्स जे ऊभा छे एमने मारी नम्र विनंती छे कि आप अपनी जगह कवर करी लो. बाळको अत्यारे अहींया स्टेज पर दौड़ी रह्या छे, तो आप प्लीज एमने अपनी साथे राखो. अमे नथी इच्छता कोई बाळकने कंईक इंजरी थाय. थैंक यू. ये बोल दो आएंगे देर से, फिक्रें सब छोड़ दो. आज हक से अपने हिसाब में हम जो करने चले, गलती वो छोड़ लो. तो आज यार कुछ लम्हों के लिए बिगड़ी राहों पे तुम पैरों को मोड़ दो. आज हक से को भूल के जितने हैं कायदे वो सारे तोड़ दो. हो खुले ग्राउंड में आके ऊंचा साउंड बजा के, रेड वाला कलर लगा के नाचेंगे हीरो बन कर. जय जय शिव शंकर. रज पेरेंट्स, आपने अमारा एफर्ट्स सारा ज लाग्या छे. तो अमारी एवी इच्छा छे कि आप मात्र आ कार्यक्रम संदर्भे आपनी जे कोई सारी एवी रजूआत, अमारो फीडबैक के तमने केवुं लाग्युं आ धींगा मस्ती अने अमारा टीचर्सना एफर्ट्स, अमारा मैनेजमेंट मेम्बरनो एफर्ट्स, आपना बाळकनो एफर्ट्स केवुं लाग्युं के जेने सरे कीधुं एम 20-25 दिवस सुधी डांस कर्यो ने आज आटला बधा पब्लिक ने सामे उभा छे. तो आप सौ आपने विनंती कि आपने कोई ने पण जो सारो फीडबैक आपो हो तो आप अहींया स्टेज पर उपस्थित थई अने अमारी सारा विषे सारो एवो फीडबैक आपी सके छे. थैंक यू. हेलो पेरेंट्स, नाउ आपणे नेशनल एंथम माटे बधा उभा थई जशुं. हूँ रिस्पेक्टेड ट्रस्टी अने मेहमानोने स्टेज पर आववा माटे आमंत्रण आपू छूं. गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उज्जल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे
गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे सर हूँ भी एक एजुकेशन फील्ड में जॉब करूँ छू पण जे टीचर्स नो सपोर्ट छे सैल्यूट छे सर एनी टाइम इवन 10:30 ना भी अमे टीचर ने कॉल करिए छे ने तो परफेक्ट आंसर इवन जो मैम थी कॉल रिसीव नहीं थाय तो कॉल बैक आवे छे इट्स अ ब्रिलियंट टाइम के आ मैनेजमेंट करू अटला नाना छोकरा ने हैंडल करू इट्स अ सैल्यूट बहु सरस सर જે એફર્ટ છે સ્કૂલનો ટીચર્સનો ફેકલ્ટીનો મસ્ત એજ્યુકેશનથી લઈને એક્ટિવિટી ફન ડાન્સ છોકરો પ્રાઉડથી એમ કે ના તું મારા મેમને પૂછી જો એને બધી ખબર હોય અમે એટલું ભણેલા છીએ તો બી એમ કે તને નહીં ટ્રસ્ટ હોય તું મેમને ફોન કર એવું થેન્ક યુ સો મચ સર બહુ જ સરસ ખૂબ સરસ